आपण माने कि ए दिवाली रे गोटे बजेट होम थिएटर नेବାକୁ चाହୁଛନ୍ତି विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जदि हाँ देन आपण ठीक जगह आसी पहुंची ମୁଁ FNDF210X क्विक अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू देवाक जाऊँगी जहाँद्वारा आपको गोटे क्लीयर हो जे एटा कहीं 2000 टंकार भितर सब बेस्ट होम थिएटर अच्छी। सो समस्त को पुणी थे मो चैनल रे स्वागत जनाऊँगी। एटा मते पड़ला 1499 टंका फ्लिपकार्ट सेल रे। So now let's unbox it quickly. सो सर्वप्रथम मिलूँ आमको गोटे बुकलेट जेटा आम के पढ़ुनु आपर अच्छी सैटेलाइट स्पीकर का एटा प्लास्टिक ऊपर रैप करा अछि एटा बाहर कर जाऊ। ता तले आमर ऊपरटा रही जेटा भी प्लास्टिक भितर गुड़े होची सेटा भी बाहर कर नि जाऊ। FND लोगो अच्छी तले देखिपारे। या सागर गोटे रिमोट मिली रिमोटर बिल्ड क्वालिटी बहुत भल अच्छी एवं हाथ में धरते भी बहुत भल लगे बहुत छोट साइज अच्छी कॉम्पैक्ट ता सहित दुईटा AAA बैटरी मिलूँ जे सैटेलाइट स्पीकर मिलूँ से आप वॉल माउंट भी करें। देन चलो अगर प्लास्टिक खोलिक यार साउंड टेस्ट करा जाऊ देखा जाऊ केमती एगुड़ा साउंड करुँची। सो सब ऊपर आमर गोटे 4 इंच स्पीकर लगे जार वाट हो 7 वाट एवं दुईटा सैटेलाइट स्पीकर हो 2.5 इंच करी जार वाटेज हो 4 वाट करी 8 वाट तो टोटल वाट ये मिलूँ आमको 15 वाट। सामना पटर होल्टारे गोटे नेट लगा जाइए जहाँद्वारा कौन सी मूसा फूसा भीतर को पशि पारबनी। ऊपर आड़ को आपन को मिलूँ गोटे USB पोर्ट तापर हो ओपन बटन तापर मोड सिलेक्शन बटन तापर प्ले पॉज बटन तापर नेक्स्ट आउ प्रीवियस बटन ता साथ में वॉल्यूम कंट्रोल भी करा जाई पारिबो। पूरा कैबिनेट वुडन रो तैयार होची एवं सैटेलाइट का होची प्लास्टिक रो किंतु ता सामना रे ग्रिल जेमती मेटल ग्रिल बढ़िया डिजाइन करा जायछि। एटा होची आपन को एंटीना वायर FM एटा तो को चलाई पारे। तापर एटा होची बेस नाम जहाँ द्वारा आप बेस को कम किंबा बेसी करि पारिबे। ता तले मिलछि हमको इनपुट एवं आउटपुट पोर्ट ता पाखरे होची पावर ऑन ऑफ स्विच ताले पावर दिया जाओ ऑन करा हला पछपटे स्विचटा को ऑन करा जाओ। एटा ऑन करले देखबे हम सामना पटे गोटे रेड लाइट ब्लिंक हबो या पर रिमोट रे जे रेड बटनटा अछि सेटा क्लिक करके एटा ऑन करंतु ग्रीन लाइट जलला माने या माने होची हम होम थिएटर को एना ऑन हो जाइछि। ताले चलो एना देखिबा हम रिमोट रे कोन फंक्शन मिलुछि। तो ये हमको मिलूँ ब्लूटूथ बटन मिलूँ ता तले USB बटन FM बटन तापर ऑक्स रो बटन ताले हम एना ब्लूटूथ कनेक्ट करवा ता ब्लूटूथ बटन को प्रेस कले देखो ब्लू लाइट जलिबो सेठी ब्लू लाइट जलला माने हमर ब्लूटूथ एना ऑन हो जाइछि। एना गोटे काम करवा खाली ब्लूटूथ मोबाइल रो जे ब्लूटूथ अच्छी सेटा ऑन करके सर्चिंग रे पकड़े देखि पारबे आपे सेटा FNDF210 बाहरिबो सेटा क्लिक करले डायरेक्ट पेयर हो जाओ और पेयरिंगटा खूब शीघ्र प्रथम थर पर करते हुए तापर किसी करते ना आप डायरेक्ट ब्लूटूथ ऑन करेंगे ऑटोमेटिक एटा कनेक्ट हो देखो FND लिखा बाहर सर्च रे FND टे क्लिक करे कनेक्ट हो गला। तो चलो जो एना गोटे यूट्यूब रो गोटे म्यूजिक बजा जाओ और देखिए साउंड क्वालिटी केमती अच्छी हो। ता पूर्वरु आपण समस्ते हेडफोन लगे नियंतु जहाँ द्वारा आपण बीट्स का भल भाव सुनी पारिबे। बेस एकदम मस्त अच्छी पूरा छाती तो हिलाई देव
साउंड भी भल अच्छी, लाउडनेस भी भल अच्छी, वोकल्स भी बहुत क्लियर अच्छी। गोटे वर्ड रे कहले कड़ा बेस अच्छी। आउ किसी गीत शुण। यूएसबीटा मुझे आगु लगे रखी आउरी थर पुणी थर खोलिक देख दूसरी। तो सेठी एमती कर लगे ये एक बार में क्यों नहीं लगता यार। हाँ ठीक अच्छे लगिगला। तापर जो रिमोटा अच्छी रिमोटा देखिए यूएसबी लेखा अच्छी ब्लूटूथ आइकन तले सेटा प्रेस कले आपन यूएसबी रु गीत आरंभ। बॉक्स रे आम मानक बैटेरी और रिमोट छड़ा गोटे आरसीआई केबल भी मिलूँ जहाद्वारा मोबाइल रू भी गीत बजेकी हम। सो यार प्रोस कहते गले लाउडनेस बहुत बढ़िया अच्छी 10/10 रूम पे एना बेसटा बहुत बढ़िया थम्पिंग बेस अच्छी। वोकल्स भी बहुत क्लियर अच्छी एवं लो वोल्टेज से भी एटा ऑपरेट करि पाबे एवं जो ब्लूटूथ रेंज अच्छी सेटा भी बहुत दूरिया पर्यंत रही। आउ गोटे मात्र कौन जहाँ मत लगिला जे आपड़ जदि एटार 85% रू अधिक वॉल्यूम देवे ताले टिके साउंडटा डिस्टर्ब हुए नहले बहुत बढ़िया अच्छी। फाइनाली मुझे कहवाक चाहूँगी जे आपको जदि ये वीडियोटा भल लगी ताले काइंडली लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करूँ।